عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب في الأمل وطوله. وقال النبي وقال الله تعالى فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وقال علي بن أبي طالب ارتحلت الدنيا مدبرة وارتحلت الآخرة مقبلة ولكل واحدة منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل وبمزهزه بمباعده. بخاری شریف کے کتاب الرقاق میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک چپٹر لگایا, ایک باب باندھا ہے, باب فی العمل وطولہ. انسان کے آرزو اور تمناؤں کی لمبائی کی بات. انسان کتنی تمنا رکھتا ہے, کتنا لمبا لمبا آرزو کرتا ہے, اس کا تذکرہ. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا اپنا طرز عمل ہے کہ باب میں قرآن مجید کی بعض آیتوں کو بھی شامل کرتے ہیں, ساتھ ساتھ کچھ الفاظ حدیث کو بھی شامل کرتے ہیں, کبھی کبھی صحابہ کرام کے اقوال کو بھی شامل کرتے ہیں, اور اس کے علاوہ کبھی کبھی بعض اسلاف کے باتوں کو بھی شامل کر دیتے ہیں. چنانچہ یہاں پر باب باندھنے کے فوراً بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا, کیا کہا ہے اسے دلیل بناتے ہوئے امام بخاری نے اس طرح کہا, وقول اللہ تعالی, اللہ تعالیٰ کی اس بات کو سامنے رکھو. کیا بات ہے؟ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. جو انسان جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہی انسان کامیاب ہوا. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, اور نہیں ہے دنیاوی زندگی مگر دھوکے کا سامان. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185. اس کے بعد دوسری آیت کو شامل کیا ہے, ذرہم یاکلوا ویتمتعوا ویلہہم الامل فسوف یعلمون. ان کو چھوڑ دیجئے, یہ کچھ کھا پی لے لے, کچھ مزہ اڑا لے. ان کو ان کی خواہشات نے غفلت میں ڈال دیا ہے, عنقریب یہ لوگ جان جائیں گے. اور پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول نقل کیا ہے, وقال علی, حضرت علی نے فرمایا, ارتحلت الدنیا مدبرہ, دنیا پیٹ پھیر کر جا رہی ہے, وارتحلت الآخرۃ مقبلہ, اور آخرت سامنے سے آ رہی ہے. دنیا جا رہی ہے اور آخرت سامنے آ رہی ہے. وَلِكُلِّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُمَا بَنُون, ان دونوں میں سے ہر ایک کے لیے کچھ اولاد ہے, یعنی دنیا کے لیے بھی اولاد ہیں اور آخرت کے لیے بھی اولاد. یہاں اولاد سے مراد چاہنے والے, خواہش مند. فَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الْآخِرَةِ, تم لوگ آخرت کے لڑکے بن جاؤ, یعنی آخرت کے طلبگار بن جاؤ. وَلَا تَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الدُّنْيَا, اور دنیا کے طلبگار مت بنو. کیوں؟ ف
فَإِنَّ الْيَوْمَ عَمَلُ اللَّهِ حِسَاب، اس لیے کہ آج کے دن عمل ہے یا حساب نہیں ہے، وَغَدًا حِسَابٌ وَلَا عَمَل، اور کل حساب لیا جائے گا، عمل کا موقع نہیں ملے گا۔ اور اس کے بعد قرآن مقدس کی ایک آیت کا ہلکا سا تبصرہ کیا، بِمُزَحْزِحِ، اس کا معنی کیا ہوگا، بِمُبَاعِدِهِ، یعنی اس کو ٹالنے والا ہٹانے والا کوئی نہیں۔ اس باب میں کون سی بات، کیا بات کہی گئی؟ پہلی آیت کا پہلا حصہ جسے امام بخاری نے شامل نہیں کیا ہے وہ ہے کل نفس ذائقت الموت وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، ہر انسان کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور یقیناً تم کو قیامت کے دن بھرپور بدلہ دیا جائے گا۔ اس دنیاوی زندگی میں موت کا خیال کرانے کے لیے اس حقیقت کو یاد دلایا گیا کہ دنیا میں جتنی بھی جاندار چیزیں ہیں اسے بقا اور دوام نہیں، ہمیشہ رہنا نہیں، بلکہ اس پر بھی موت طاری ہوگی اور اسے موت سے گزرنا ہی ہوگا۔ پھر مرنے کے بعد ایسا نہیں ہے کہ انسان کی لاش کو جلا کے راکھ کر دیا جائے، ہوا میں بکھیر دیا جائے اور مٹی میں دفن کرنے سے مٹی اسے کھا کے ہضم کر لے، پانی میں ڈالنے کے نتیجے میں مچھلیاں اسے اپنے پیٹ میں داخل کر لے، ہضم کر جائے۔ تو کہا سنو، دنیا میں مرنے کے بعد تمہیں عالم برزخ سے دوچار ہونا ہے، اس کی کیفیت چاہے جیسی ہو، سیدھا سیدھی تمہیں دفن کیا گیا مٹی کے اندر، یہ پانی میں بہا دیا گیا ہو، یا جلا کر راکھ بنا کر اڑا دیا گیا ہو، یا کوئی اور شکل اختیار کی گئی ہو، اتنا یاد رکھو کہ کچھ دن کے لیے تمہاری یہ کیفیت ہو سکتی ہے، پھر اس کے بعد تمہیں قیامت کے دن اٹھایا جائے گا۔ جیسا تمہارا عمل ہوگا، اچھا یا برا، اس عمل کے مطابق جزا اور سزا ملے گی۔ اچھا عمل پہ جزا ملتی ہے، برے عمل پر سزا ملتی ہے، یعنی موت سے دوچار ہوگے، عالم برزخ میں مبتلا ہوگے، قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے۔ دنیا میں جو مہلت تمہیں ملی تھی، جس قسم کے کارنامے تم نے انجام دیے تھے، اچھے برے اعمال تم نے بجا لائے تھے، ان عملوں کا بھرپور تمہیں بدلہ دیا جائے گا۔ اب وہاں دو صورت ہوگی، کچھ لوگ جنت میں جائیں گے اور کچھ لوگ جہنم میں جائیں گے۔ تو جو انسان جہنم سے بچا لیا گیا اور بچانے ہی پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ بچانے کے بعد اسے جنت میں داخل کر دیا گیا، تو اللہ نے کیا کہا، فقط فاد، وہی انسان کامیاب۔ ایک انسان اگر جہنم سے نکالا گیا اور اسے رکھ دیا گیا آراف میں، ابھی جنت میں نہیں گیا ہے، تو آراف ایک ایسی جگہ ہے، اگر جنتی کو نکال کے آراف میں ڈالا جائے وہ سمجھے گا جہنم میں آ گئے، اور جہنمی کو نکال کے آرام میں ڈالا جائے وہ سمجھے گا یہی جنت ہے، یعنی وہ بیچ والی جگہ اونچی جگہ ہے۔ آرام والے انسان کو نکالا گیا، جنت کے آرام و آشائش سے محروم ہوا، تو وہ انسان سمجھے گا جہنم میں چلے آئے، حالانکہ ابھی جہنم میں ڈالا نہیں گیا۔ لیکن جس انسان کو جہنم سے نکال دیا گیا، ابھی جنت تک پہنچایا نہیں گیا ہے، بلکہ اسے آرام ہی میں رکھا گیا، وہ انسان سمجھے گا کہ ہم جہنم سے نکل گئے، جنت میں پہنچ گئے۔ تو کیا کہا، فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ، جس انسان کو جہنم سے بچا لیا گیا، نکال لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، تو وہ انسان کامیاب ہو گیا۔ اس کامیابی کی رغبت دلانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے دنیاوی زندگی کی حقیقت کو واضح کیا اور کہا، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیاوی زندگی تو بالکل دھوکے کا سودا ہے، دھوکے کا سامان، یہاں کی لہر چہر، یہاں کی آرائش اور زیبائش، یہاں کی چمک دمک، یہاں کی خوش نمائی،
यहाँ की सजावट और अच्छाई बज़ाहिर बड़ी अच्छी चीज मालूम होती है, लेकिन आखिरत के बिल मुकाबिल इसका कोई मकाम मनसब नहीं है, बल्कि धोखे का सामान है कि इंसान इसमें उलझ के रह गया। चंद रोज़ा जिंदगी की रानाइयों में, दिल फरेबियों में, खुशनुमाइयों में इंसान मशगूल हो गया और आखिरत को भूल गया। दरअसल हकीकत वो इंसान अपने आप को दुनिया में मन लगा कर आखिरत को फरामोश करने के नतीजे में धोखा दे रहा अपने आप को। अमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनियावी जिंदगी तो धोखे का सामान है। दूसरी बात, ज़रहुम याकुलु व यतमत्तउ व युलहिहिमुल अमलु फसौफ यअलमून। कुफार व मुशरिकीन से मुतल्लिक ये बात कही गई, कुछ हालात जब ऐसे बनते हैं तो उनकी ख्वाहिश होती है कि इस्लाम कबूल कर लें। चुनांचे 14वां सिपारा का बिल्कुल शुरुआती आयत है, रुबमा यवद्दुल्लज़ीन कफरू लौ कानू मुस्लिमीन। काफिर लोग चाहते हैं काश के मुसलमान हो जाते, लेकिन उसके बावजूद इसकी चाहत और इसकी तमन्ना और इसकी आरज़ू पूरी नहीं होती। क्यों? जहाँ इस्लाम की खूबी देखते हैं तो इस्लाम की तरफ मायल होने का मन करता है, लेकिन उसके बिलमुकाबिल दुनिया की जो रानाई है उसके सामने आती है, दुनिया की जो खूबसूरती उसके सामने आती है, तो इंसान इसी में उलझ के रह जाता है। फिर कहता ठीक है बाद में इस्लाम कबूल कर लेंगे, बाद में अच्छे अमाल कर लेंगे, अभी तो बड़ी लंबी उम्र है। उसी के बारे में कुरान ने क्या कहा, ज़रहुम यकुल याकुल, छोड़ दिए कि वो खाए पिए, वह यतमत्तउ कुछ फ़ायदा उठा ले, वयुलहिहिमुल अमल इनको इनकी तमन्नाओं ने इनकी आरज़ुओं ने गाफिल कर दिया है। काश ये हो जाता उसके बाद अल्लाह उसके रसूल का नाम लेते, दो चार दुकान और हो जाते, मस्जिद बैठ के अल्लाह अल्लाह करते, कुछ गाड़ी बाड़ी हो जाती तो हज उमरा कर लेते, कुछ फला काम हो जाता फिर गरीबों की खिदमत कर लेते। इस तरह की जो तमन्नाएं लोगों के दिलो दिमाग में हैं, क्या इन्हीं तमन्नाओं ने और आरज़ुओं ने इंसान को हक बात से हक अमल से गाफिल कर दिया। फिर उसके बाद जो हजरत अली के कौन नकल किया उसको समझिए, قال كا ارتهلت الدنيا مدبرة, दुनिया पीठ फेर कर जा रही है। दुनिया हमेशा के लिए नहीं है, आप दुनिया के पीछे दौड़ रहे हैं, दुनिया आपको पीठ दगा के भाग रही है, अब उसके पीछे दौड़ रहे हैं वो और भाग जा रही है। उसी का इर्तहलत दुनिया मुदबिरा, दुनिया पीठ फेर के तो भाग रही है, वह इर्तहलत आखिरत मुखबिला और आखिरत आपके सामने से आ रही है। दुनिया भाग रही है और आखिरत आ रही है, मतलब क्या है, इंसान पैदा हुआ और मौत के करीब वो जा रहा है। जब इंसान बड़ा होता है उम्र के एतबार से तो हकीकत में वो छोटा होता है, हम समझते हैं कि बड़ा हो गया लेकिन हकीकत में छोटा हुआ है। 60-70 साल हमारी जिंदगी के मुतय्यन है, 55-60 साल के हम हो ही गए, अब बचे कितने, पहला साल से लेके 55 साल तक हम आगे बढ़े, अब 5 साल के बाद 60 साल पूरा हो जाएगा, तो 5 ही साल ना बाकी है। 1 साल पहले 6 साल बाकी था, 2 साल पहले 7 साल बाकी था, 3 साल पहले 8 साल बाकी था, बचपने में कोई 60 साल बाकी था। तो दुनिया पीठ फेर के जा रही है और हम दुनिया को पीछे छोड़कर आखिरत की तरफ जा रहे हैं, और आखिरत भी सामने से आपका दीदार करने के लिए, आपका इस्तकबाल करने के लिए आ रही है। अब अगर आखिरत की तरफ हम बढ़ेंगे, हमारा अच्छा अमल होगा तो आखिरत में अच्छाई हमारे लिए होगी, हमारे साथ बुरे अमाल होंगे तो आखिरत में उसका बुरा बदला ही हमको मिलेगा। फिर क्या फरमाया, वलकुल वाहिदति मिनहुमा बनून, इब्न की जमा बनून, बनून माने बेटे औलाद, इन दोनों में से हर एक की औलाद है, दुनिया की औलाद, दुनिया को लाज मुराद दुनिया के चाहने वाले, जैसे कहते हैं दीनार दिरहम की पुजारी, दीनार दिरहम की पूजा नहीं करता, उसके चाहने वाले होते। तो कहा इन दोनों में से हर एक के लिए उसके चाहने वाले, उस पर मर मिटने वाले लोग। कुछ लोग दुनिया ही में सब कुछ करते हैं, कुछ लोग दुनिया में आखिरत के लिए सब कुछ करते हैं, दुनिया बकदर दुनिया हासिल करते हैं कि जिंदगी हमारी गुजर जाए, क्योंकि मज़रअतुल आखिरा है, आखिरत की खेती है,
जैसा यहां बोएंगे वैसा वह हम काटेंगे, जैसी करनी हमारी होगी वैसी भरनी हमारी होगी, जैसा अमल हमारा होगा वैसा बदला वहां में मिलेगा। इस मुनासिबत फरमाया कि हर एक के लिए चाहने वाले हैं, कुछ लोग दुनिया के चाहने वाले, कुछ लोग आखरत के चाहने वाले। फिर क्या फरमाया, फकूनु मिन अबनाइल आखरा, ए लोगो तुम आखरत के तलबगार बनो, वला तकूनु मिन अबनाइ दुनिया, तुम दुनिया के चाहने वाले दुनिया के तलबगार मत बनो, क्योंकि दुनिया तो धोखा दे के चली जाती, जब दुनिया रह जाती आप चले जाते। आपकी तमन्नाएं बेशुमार हैं, उम्मीदें, उम्मीदों का तांता लगा हुआ है, लंबी फेरिश्त आपकी जिंदगी में है, ये भी करेंगे वो भी करेंगे वो भी करेंगे वो भी करेंगे, लेकिन आपकी उम्र खत्म हो जाती और आप आलम बाला की तरफ चले जाते, इस दार फानी को छोड़ते हैं और दार जाविदानी की तरफ चले जाते, दुनिया को खैरबाद कहते हैं और आखिरत की तरफ अब दौड़ लगाते हैं, यानी मौत का गलबा होता, मौत तारी होती है, उसके बाद हम दुनिया से चले जाते हैं, सारी की सारी चीजें हमारी यहां धरी की धरी रह जाती है। एक अहम बात बयान फरमाई, फइन्नल यौम अमलुल वला हिसाब, आज अमल है लेकिन इसका हिसाब नहीं है, वगदन हिसाब वला अमल, कल कयामत के दिन हिसाब होगा अमल नहीं होगा, कितना अमल हम कर रहे हैं इस दुनिया में उसका हिसाब करके बदला हमको नहीं दिया है, बता दिया कि आखिरत में इसका बदला मिलेगा, लेकिन आखिरत का मामला ऐसा है कि वहां इंसान कुछ काम करना चाहेगा, अब काम करने की बारी नहीं है, बल्कि वहां जो दुनिया में हमने काम किया था उसका बदला लेने का वक्त है। ज़्यादा गदी से रसूल के मुताबिक इंसान जब मरता है और कब्र में उसे दाखिल किया जाता, लोग चले आते हैं, अभी 40 कदम भी नहीं हटते कि अल्लाह के दो फरिश्ते आकर उसे जगाते हैं, बिठाते हैं, उठते हुए इंसान कहता है रुको रुको अभी हमारी असर की नमाज का वक्त ज़ाया हो रहा है, सूरज बिल्कुल पीला पड़ गया, हमें असर की नमाज पढ़ लेने दो। तो फरिश्ते बोलेंगे अब अमल का मामला ख़त्म हो गया, गोया नमाजी इंसान जो नमाज का आदि है वो कमरे में नमाज पढ़ना चाहेगा, ऐसा लगता है वो सो के उठा है और शाम का वक्त है, सूरज डूबने वाला, असर की नमाज फौत हो जाएगी, लेकिन फरिश्ते क्या कहेंगे, अब अमल का दुनिया अमल का मामला ख़त्म हो गया, दुनिया में अमल करना था, ये आलम बरज़ख में अमल नहीं है, आलम आखरत भी अमल नहीं है, अब इसके बदले आपको मिलेगा। क्या फरमाया, फइन्नल यौम अमलुन वला हिसाब, आज के दिन यानी दुनिया में अमल करना है इसका हिसाब नहीं है, वगदन हिसाब वला अमल, और दुनिया में किबिल मुकाबिल कल आखरत में क़यामत के दिन अमल का बदला मिलेगा, वहाँ अमल करने की फुर्सत और मोहलत नहीं मिलेगी। मतलब इमाम बुखारी का इस बाब में इमाम बुखारी को का कुरान मुकद्दस की दो जगहों से आयत को लाना और हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कौल का नकल करना इस माना करके है कि दुनिया की बेसबाती का यकीन पैदा कीजिए, ये सोच लीजिए कि दुनिया हमेशा हमेशा रहने वाली चीज़ नहीं है, दुनिया में आज तक कोई हमेशा रही नहीं, रहा ही नहीं है, अगर हमेशा रहना होता तो अंबिया मुरसलीन रहते, तमाम नबियों के सरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते, लेकिन उनका भी वक्त मुतय्यन था, उनकी ज़िंदगी की आखिरी लम्हात आए और वो दुनिया से चले गए। दुनिया में कौन ऐसा है कि जिसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने दवाम बख्शा हो, हमेश की बख्शी हो, जब ऐसा है तो ये सोचना चाहिए चंद रोज़ा ज़िंदगी हमें हमेशा हमेशा की ज़िंदगी की कामयाबी की तलाश के लिए दिया गया है, इस दुनियावी ज़िंदगी में आखरत की सुरखरुई वाले आमाल कर लें ताकि कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला हमसे राज़ी हो जाए और उसका बेहतर बदला जाए। इसके बाद इमाम बुखारी ने हदीस नकल किया, قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا يحيى عن سفيان قال حدثني أبي عن منذر عن ربيع بن خثيم عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا مربع وخط خطا في الوسط خارجا منه وخط خطتا صغارا إلى هذا الذي في الوسط من جانبه الذي في الوسط وقال هذا الإنسان وهذا أجله محيط به أو قد أحاط به وهذا الذي هو خارج أمله وهذه الخطط الصغار الأعراس
فَإِنْ أَخْتَهُ هَذَا نَحَشَهُ هَذَا وَإِنْ أَخْتَهُ هَذَا نَحَشَهُ هَذَا۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس باب میں جس کا عنوان لگایا ہے انسان کی خواہشات کی لمبائی اور اس کی فہرست کتنی بڑی لمبی ہے۔ انسان تمناؤں کی زندگی گزارتا ہے، اس کی زندگی میں کیا کیا ارادے، جذبات اور خواہشات ہیں، اس کی بڑی لمبی فہرست۔ اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں ایک مثال دے کے سمجھایا ہے کہ انسان کی زندگی محدود ہے، لیکن اس زندگی کی محدود حصے کو پار کر کے اس کی خواہشات اور جذبات کے لین لگے ہوئے، انبار لگے ہوئے۔ کیا کس طرح فرمایا؟ امام بخاری کہتے ہیں کہ ہم سے صدقہ ابن فضل نے، فضل کے بیٹے صدقہ نے ہم سے بیان کیا، وہ کہتے ہیں کہ ہم کو یحییٰ نے خبر دیا، وہ کہتے ہیں کہ سفیان کے حوالے سے کہ سفیان نے کہا کہ مجھ سے ابھی میرے والد نے منذر سے بیان کیا، اور پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میرے والد نے، منذر نے ربی بن خسیم سے بیان کیا، پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں خسیم ابن خسیم کہتے ہیں انا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے فرماتے، کیا فرماتے ہیں؟ قال خط النبی صلی اللہ علیہ وسلم خط مربع، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چوکور خط کھینچا، چاروں طرف سے ایک خط کھینچا، ایک گھر بنایا، کعبہ مکعب، یعنی چوکور خط بنایا، خط کھینچا، گھر بنا دیا۔ پھر اس کے بعد وخط خطن فی الوسط خارجا منہ، اس چوکور چار کونا والا گھر میں بیچ میں ایک لکیر کھینچ دیا، چار لکیر لگائی، اوپر، دائیں، بائیں، نیچے، یہ چار لکیر بنا دیا، اس چاروں لکیر کے بیچ میں ایک اور لکیر کھینچی، اور یہ لکیر کیسی کھینچی، انداز لگے یہ پورا کا پورا یہ چوکور بنا دیا، اس بیچ میں ایک لکیر کھینچی، اس لکیر کو باہر تک نکال دیا، یہ چوکور لکیر کے باہر ایک اور لکیر کھینچ دیا۔ وخط خددن صغارا الى هذا الذي في الوسط من جانبه الذي في الوسط، اب اسی چار کونا کے، چاروں کونا والے گھر کے اندر جو بیچ میں لکیر ہے جس کا کچھ حصہ باہر گیا ہوا ہے، اس باہر حصے کو چھوڑ کر درمیانی حصے سے کچھ لکیریں اس طرح کھینچی، آڑا ترچا لکیریں کھینچی گئی، کچھ لکیریں ادھر کھینچی، کچھ لکیریں ادھر کھینچی گئی۔ پھر اس کے بعد وقال هذا الانسان، اللہ کے نبی نے فرمایا یہ بیچ والی جو لکیر ہے یہ انسان ہے، وَهَذَا أَجَلُهُ مُحِيطٌ بِهِ، اور یہ چوکور جو لکیر ہے گھر کھینچا ہوا چاروں طرف سے، یہ اس کی زندگی ہے، بیچ میں انسان ہے اور اس کی زندگی کو چار کونے میں محدود کر دیا گیا۔ وَهَذَا الَّذِي وَخَارِجٌ أَمَلُهُ، اور یہ جو چوکور حصے سے جو اس کی لکیریں باہر نکلی ہوئی ہے، یہ اس کی تمنائیں ہیں، اس کی آرزو اور خواہشات ہیں۔ وَهَذِي الْخُدَدُ الصِّغَارُ الْأَعْرَاسِ، اور درمیان میں جو دائیں بائیں چھوٹے چھوٹے کچھ لکیریں کھینچی گئی ہیں، یہ ان کی زندگی کی پریشانیاں ہیں۔ فَإِنْ أَخْطَأَهُ هَذَا نَحَشَهُ هَذَا، اگر وہ ایک مشکل سے بچتا ہے تو دوسری مشکل پڑ جاتا ہے، فَإِنْ أَخْطَأَهُ هَذَا نَحَشَهُ هَذَا، اگر دوسری مصیبت سے تیسری مصیبت سے نکلتا ہے تو چوتھی مصیبت پڑ جاتا ہے، نہیں ایک سے بچتا ہے ایک ملج جاتا ہے، ایک سے بچتا ہے ایک ملج جاتا ہے۔ اب غور کیجئے اس حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انسان کی زندگی کو کتنا محدود بتایا، اور سمجھانے کا جو طریقہ اپنایا ہے، اب بورڈ بنائیے، مان لیجئے اس کو سمجھ لیے کہ چوکور ہے، چاروں طرف سے لکیر کھینچی ہوئی ہے، یہ انسان کی زندگی ہے، اس بیچ میں ایک لکیر کھینچا ہے جو انسان ہے، اس لکیر سے جڑی ہوئی جو لمبی لکیر باہر نکلی ہوئی ہے وہ انسان کی خواہشات ہیں، اور بیچ میں اندر یہ زندگی کے چاروں گوشوں اور کناروں سے گھرا ہوا انسان، اس کے ساتھ دائیں بائیں مشکلیں ہیں، کوئی بیماری ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی کساد باداری ہے، کوئی دھوکہ دہی ہے، کچھ الجھنیں ہیں، کوئی دقتیں ہیں، کوئی گھریلو مسئلہ ہے، کوئی باہر کا مسئلہ ہے، مختلف قسم کی عوارض اس کے ساتھ لگے ہوئے، اس کے باوجود کبھی اس مصیبت سے نجات پاتا ہے ادھر پھنس جاتا ہے، کبھی ادھر سے نجات پاتا ہے ادھر پھنس جاتا ہے،
कभी बीवी से तकलीफ है, कभी बेटा से तकलीफ है, कभी बाप से तकलीफ है, कभी दुकान से तकलीफ है, कभी दोस्त अहबाब से तकलीफ है, कभी जिस्मानी मुसीबत है, कभी जहनी परेशानी है। इस तरह की बहुत सारी आलाइशें इंसान के पास लगी हुई है। फिर उसके बाद उसके बावजूद इंसान क्या सोचता है, अच्छा ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। जो उसकी उम्मीदों की लंबी कतार है वो जिंदगी से बाहर तक निकली हुई है। इंसान इतना ही सोचे कि इसी जिंदगी में हो जाए, 5 साल की जिंदगी है तो 5 ही साल का सोचे, 25 साल का सोच के रखे हुए, 60 साल की जिंदगी है तो 60 साल की सोचे, वो 100 साल 160 साल को सोच के रखे हुए। तो कहा इंसान की जिंदगी में जो हदूद बंदी की गई है, हदबंदी है, उसकी जिंदगी का दायरा इतना ही है, लेकिन इंसान के साथ आलाइश और मुसीबतें लगी होने के बावजूद उसकी तमन्नाएं बड़ी लंबी लंबी है। ये भी करेंगे, उसके बाद वो भी करेंगे, फिर वो भी कर लेंगे, फिर वो भी कर लेंगे, एक मकान बनाएंगे, दो मकान बनाएंगे, तीन मकान बनाएंगे, एक गाड़ी लेंगे, दो गाड़ी, तीन गाड़ी लेंगे, एक वादी भर के सोना हासिल करेंगे, दूसरा वादी भर लेंगे। उससे पहले हदीस आ चुकी है, ला यमलौ जौफ इब्न आदम इल्ला तुराब, इंसान आदम की औलाद का पेट सिवाय मिट्टी के कुछ नहीं भर सकती, यानी मिट्टी खा के पेट नहीं भरेगा। उसकी तमन्नाएं उस वक्त खत्म नहीं होगी जब तक मर के मिट्टी में ना मिल जाए, यानी मरते तक भी इंसान सोचता है, बिल्कुल गौर में गौर लटका हुआ है, आखिरी वक्त लगा हुआ है, लेकिन सोचता है कुछ और भी माल आ जाए, वो सोचता है कि दुकान और भी हो जाए, वो सोचता है कुछ जमीन और भी हो जाए, ये गाड़ी थी तो इससे बढ़ के दूसरी गाड़ी भी आ जाए वगैरह दाली। तो कहा इंसान की सोच ये है, इंसान की तमन्नाएं आरदू ये है, इनके ख्वाहिशात और जज्बात ये है, लेकिन इंसान की जिंदगी तो महदूद है, वो सारी तमन्नाएं रही रखी की रखी रह जाती है और जिंदगी वफा नहीं करती, यानी मौत का वक्त आता और वह दुनिया से चला जाता है। इसी को और थोड़ा सा ध्यान किया, قال حدثنا دوسری بات میں قال حدثنا مسلم قال حدثنا حمام عن اسحاق بن عبد الله ابن ابي طلحه ان انس قال خط النبي صلى الله عليه وسلم خطوطا فقال هذا الامل وهذا اجله وكذلك اذ جاءه الخط الاكبر اقرب। امام بخاری کہتے ہیں کہ ہم سے مسلم نے بیان کیا, وہ مسلم کہتے ہیں کہ ہم سے حمام نے بیان کیا, वो हम्माम रिवायत करते हैं इसहाक बिन अब्दुल्ला से, वो हजरत अनस बिन मालिक से रिवायत करते हैं, वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खतूत खींचे, लकीर खींचे और फरमाया हादल अमल व हादा अजलहू, ये इंसान की ख्वाहिशात है और ये इंसान की जिंदगी है, जिंदगी महदूद है, ख्वाहिशात लंबी है। जाहिर सी बात है कि अपनी जिंदगी के बाद तो कुछ नहीं कर सकेंगे, दुनिया में 60-70 साल की जिंदगी मिली है तो 72वां साल में तो कुछ कर नहीं सकेंगे, 70 साल में तो चले गए, 60 साल में चले गए, 61 साल में तो कुछ नहीं कर सकेंगे, क्यों, तमन्नाएं धरी की धरी रह जाएगी। उसी को फरमाया कि ये उम्मीद है और ये मौत है, इंसान उसी हालत में उम्मीदों तक पहुंचने में लगा रहता है कि पहुंच जाएंगे पहुंच जाएंगे, लेकिन उम्मीद नहीं पहुंचती है उसकी मौत पहुंच जाती है, उम्मीद है उसकी बर नहीं आती है उसकी जिंदगी का खात्मा हो जाता है। यहां उस बाब को खत्म किया गया, दूसरा बाब इमाम बुखारी ने लगाया, बाब मन बलग 60 सना फकद आदर अल्लाह इलैहि फिल उम्री, जो शख्स 60 साल की उम्र को पहुंच गया अल्लाह ने उसके उम्र के बारे में उसका कोई उज्र बाकी नहीं रखा। बड़ी अहम बात है। एक दूसरी बात में फरमाया कि आमार उम्मती बैन 60 इला 70, मेरी उम्मत की जो बेशतर लोगों की उम्र है उमूमन 60 से 70 साल, यानी 60 से पहले पहले तक यकीन करना चाहिए, हालांकि वो यकीन नहीं है, सामान 100 बरस के पल की खबर नहीं, लेकिन 60 तक की उम्मीद होनी चाहिए। जो इंसान 60 पार कर गया सोचे किसी वक्त भी टपक सकता है, कभी उसकी उम्र निकल सकती है, कि 60 से 70 के बीच में उसकी मौत आनी है, इल्ला माशाल्लाह अल्लाह किसी को उम्र बढ़ा दे अलग सी बात है, लेकिन उमूमन देखिएगा 60-70 के बीच में अक्सर बेशतर लोग चले आते हैं। यहां फरमाया इमाम बुखारी ने बाप बातें भी कहा, जो शख्स 60 साल की उम्र को पहुंच गया तो अल्लाह ने उसके उम्र के बारे में उसको उज्र नहीं रखा है। क्या नहीं रखा, आगे उसकी हदीस आ रही है,
फिर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपने दस्तूर के मुताबिक बाप को मुज़य्यन करते हैं कुरानी आयात से। क्या फरमाया, अवलम नुअम्मिरकुम मा यतज़क्करु फीही मन तज़क्करा वजाकुमुन नज़ीर। इसको अगर पूरा चलेंगे, ये सूरह फातिर की आयत नंबर एक, आयत नंबर 37 है। अगर इस आयत को पूरे शुरू से लेंगे तो इस तरह है, रब्बना अखरिजना नामल सालिहन गैर अल्लज़ी कुन्ना नामल। तो अल्लाह की जानिब से होगा, अवलम नुअम्मिरकुम मा यतज़क्कर फीही मन तज़क्कर वजाकुमुन नज़ीर। इंसान जब मरने के बाद जहन्नम से दो चार होगा और वहाँ की परेशानी और पशीमानी को देखेगा, जहन्नम में चीख और चिल्लाने की आवाज़ को सुनेगा और जहन्नम की आग के शोले भड़कने और उसके धारने को सुनेगा, उसका कलेजा मुँह का आएगा। वहाँ देखने के बाद इंसान कहेगा, रब बना अखरिज ना, ए हमारे रब यहाँ से हमको निकाल दे, नामल सालिहन, हम अच्छा अमल करके आएंगे, गैर अल्लज़ी कुन्ना नामल, जो दुनिया में गलत करके आ रहे थे अब उस काम को कभी दोहराएंगे नहीं, अच्छा अमल करेंगे। रब बना अबसरना व समय ना फर्ज ना नामल सालिन्ना इन्ना मोकिन, अल्लाह हमने देख लिया, हमने सुन लिया, एक चांस दीजिए, दुनिया में लौटा दीजिए, यकीन दिलाते अच्छा अमल करके आएंगे। इंसान इस तरह की तमन्ना वहाँ भी जाहिर करेगा, अल्लाह मौका तो दीजिए, दुनिया पूरी जिंदगी उसको मिली थी 60-70-100 साल, जो जिंदगी मिली पूरी जिंदगी गुजर गई, यहाँ कुछ कर नहीं सका, लेकिन अब वहाँ पहुँचने के बाद बोलता है कि एक चांस दीजिए, एक मर्द मौका दीजिए, थोड़ी सी मोहलत दीजिए, यकीन दिलाते अच्छा अमल करके आएंगे। उसके जवाब कुरान ने क्या कहा, अवलम नुअम्मिरकुम, क्या हमने तुम्हें उम्र और जिंदगी नहीं दी थी, दी थी कि नहीं, मा यतज़क्कर फीही मन तज़क्करा, हमने इतनी लंबी तुम्हें उम्र दी थी कि तुम उसमें नसीहत हासिल करना चाहते तो नसीहत हासिल कर सकते थे। जो मौका तुमको दिया गया था इस दुनियावी जिंदगी में आखिरत की सुरखरुई और कामयाबी के लिए, तुम्हारे पास वक्त थे, तुम अच्छा अमल करके अपने आप को यहाँ की पशीमानी से और जिल्लत व खारी से और अदाब से तबाही से बचा सकते थे, लेकिन तुम नहीं किए। उसके अलावा तुम अगर अपनी दुनिया में मगल थे, वक़्त जा वजा अकुमुन नज़ीर, तुम्हारे पास डराने वाला भी आया था। कुफार मुशरिकीन के ज़माने की बात करें तो तुम्हारे पास अल्लाह के रसूल तशरीफ़ ले आए, क़यामत तक इंसानों की बात करें तो तुम्हारे पास मुबल्लिगीन और मुसलिहीन और इस्लाह करने वालों की जमात तुम्हारे पास मौजूद है। तुम जिंदगी की उलझनों में दो चार थे, यहाँ के भुलभुलैयों के अंदर गिरफ्तार थे, तुम्हें समझाने के लिए लोग आते थे, सही डगर पर चलाने के लिए, रास्ता सही दिखाने के लिए लोग आते थे, तुम्हारी इस्लाह करने के लिए, तुम्हें सही बनाने के लिए तुम्हारे पास तो आते ही थे, ये खबरदार करने वाले लोग थे, लेकिन तुमने उनकी बातों को सुन के अनसुन कर दिया, सुना ही नहीं, सुना तो अनसुन ही कर दिया। अगर तुम सुन लेते उनकी बात को और वो तुम्हारी खैरखाई की बात कर रहे थे, तुम्हारा फ़ायदा हो जाता। ठीक है, इसके बाद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस नकल की, قال حدثني عبد السلام امر المطهر قال حدثنا عمر بن علي ان معن بن محمد الغفاري ان سعيد بن ابي سعيد المخبري ان ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم اعذر الله الى امرئ اخر اجله حتى بلغه 60 سنه। امام بخاري कहते हैं कि मुझसे عبد السلام بن مطهر ने बयान किया, वो कहते हैं कि हमसे उमर बिन अली ने बयान किया, वो हजरत मान बिन मोहम्मद के मोहम्मद अलगफारी के वास्ते से बयान किया, वो सईद बिन अबी सईद के हवाले से बयान किया, वो हजरत अबू हुरैरा से रिवायत करते हुए कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के नबी ने फरमाया क्या, आज़रल्लाहु इला इम्रइन, अल्लाह ने उस इंसान पर हुज्जत तमाम कर दिया है, अखर अजलहू, जिसके मौत को टाल दिया, मुअख्खर कर दिया, हत्ता बलग उसी 3 सना, यहाँ तक वो इंसान 60 साल को पहुँच गया। मुराद क्या है, एक इंसान बच्चा थे, जवान हुआ, जब तक नाबालिग था उस पर कोई पकड़ नहीं थी, बालिग हो गया, अहकाम शरिया उस पर नाफिद हो गए, अब जिम्मेदारी उसकी है गलत और सही में तमीज़ करे, हलाल और हराम में फ़र्क समझे, नाजायद हक जायज़ से मुतालिक सही मालूमात फराम करें, उसी मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। जवानी की दहलीज पर कदम रखा, जवानी दीवानगी का आलम होता है, जवानी को दीवानी में गुजार दिया,
फिर उसके बाद सिन्न रुश्त को पहुंचा, सोच समझ वाली जिंदगी आई। 33 साल से लेकर 40 साल के बीच का जमाना जो होता है वो शऊर और आगही का जमाना होता है। ये वजह है कि जिसको भी अल्लाह ने नबी बनाया वो 40 साल नबी बनाया, ठीक है। 33 से पहले पहले मान लिए 20 से 33 के बीच में जवानी और नौजवानी की उम्र होती है, और फिर उसके बाद जो 33 से लेकर 40 साल है वह इंसान की जिस्मानी कुव्वत में पुख्तगी की बात होती है, उसकी जहनी फिक्री सलाहियत भी मजबूत होती है। तो कहा अब तुम 40 साल की उम्र को पहुंच गए, तुम्हारे पास शोर इदराक भी है, तुम समझ भी सकते हो, तुम्हारी मोहलत मिली, तुम 40 साल के 50 साल की भी हो गए, यानी 40 से लेकर 60 साल तक, यानी 20 साल की उम्र तुमको ऐसी मिली है जिसमें सोचने समझने की पूरी सलाहियत तुम्हारे पास मौजूद है। उसके बावजूद तुमने अपने बिगाड़ से अपने आप को बचाए नहीं, गुमराही से अपने आप को निजात नहीं दिलाया, अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी से अपने आप को रोका नहीं, जन्नती अमाल करने की आपने कोशिश की, कोशिश ही नहीं की, यहाँ तक 60 साल को पहुँच गए, यानी जिस उम्र में इंसान की आमतौर से मौत आ जाती है उस उम्र को पहुँच गए। क्या फरमाया, आदर अल्लाह इला इम्रइन अखर अजला, जिस इंसान की मौत को अल्लाह ने मुअख्खर किया, टाला, यहाँ तक कि वो 60 साल की उम्र को पहुँच गया, वो अल्लाह ने उम्र के एतबार से उन पर हुज्जत तमाम कर दी। जो इंसान 60 साल में नहीं सुधरेगा खाक सुधरेगा, से मतलब क्या हुआ, अब इस इंसान के दिल पर मेहर भी लग सकती है, वो सुधरने से महरूम भी हो सकता है, और उस इंसान के पास कोई उज्र भी नहीं रहेगा। जवानी में इंसान कह सकता है अल्लाह जवानी दीवानगी में थे, समझ में नहीं आया, लेकिन जब सिन्ने शऊर को पहुंच गए, तुम्हारे पास इल्म की पुख्तगी आ गई, और 60 साल की उम्र को पहुंचने के बाद सोचने समझने की पूरी सलाहत तुम्हारे पास आ गई, फिर भी अपने आप को बिगाड़ से नहीं बचाया, अब तुम्हारा कोई उज्र कबूल नहीं किया जाएगा। मत समझना कि अल्लाह ताला दरगुजर कर देगा, उज्र हमारा है, नहीं ऐसा था वैसा था, कुछ वैसा ऐसा नहीं था। क्यों, इस उम्र में जवानी में कोई इंसान गलती करता है, एक गुंजाइश रहती है कि शैतानी तबाह उस पर ज़्यादा होता है, ख्वाहिशात नफसानी के उलझन से इंसान दो चार रहता है, बुराइयों के इत्तेकाब करने में गोया वह आज़ाद रहता है। लेकिन जो इंसान इस पूरी फितरत के अंदर लगा हुआ, यहाँ तक कि 60 साल के पहुँच गया, वह फितरत की तबाहकारी से ऐसा दो चार हो चुका है कि अब उसके सुधरने का नामो निशान भी नहीं है। देख लीजिएगा, बहुत से लोग बुराई के अंदर मुबतला है, जवानी में सुधर गया सुधर गया, लेकिन बुढ़ापे को पहुंच गया नहीं सुधरा, तो मरते दम तक उस बुराई से बाज नहीं आता है। क्यों, अल्लाह ने उस पर हुज्जत तमाम कर दी है। हुज्जत तमाम करने का मतलब है कि उम्र के आखिर हिस्से को पहुंच गए, जो उम्मत के लिए उम्र मुतय्यन की गई, मा बैन सित्तीन इला सबीन, अब यहाँ पहुंचने के बाद कम चांस रहता है सुधरने का। लोग कहेंगे तो जवानी तो बड़ी रंगलेरील में गुजार दिया, 70 चूहा खा के बिल्ली चले हज को, तो कभी इस किस्म की ताना आ जाए, उस ताना की वजह से भी इंसान सुधरता नहीं है। जबकि अगर किसी इंसान को 60 साल की उम्र तक सुधरने का मौका नहीं मिला तो समझना चाहिए कि शायद अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से उसके दिल पे मेहर लगा दिया गया, हुज्जत तमाम कर दी गई। अच्छा, قال حدثنا علي ابن عبد الله قال حدثنا ابو صفان عبد الله ابن سعيد قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال اخبرنا سعيد بن المسيب ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يزال قلب الكبير شابا في اثنتين في حب الدنيا وطول الامل। बड़ी प्यारी हदीस। इमाम बुखारी कहते कि हमसे अली इब्ने अब्दुल्ला ने बयान किया, वो कहते हैं कि हमसे अबू सुफियान अब्दुल्ला इब्ने सईद ने बयान किया, वो कहते हैं कि सईद इब्ने मुसय्यिब ने कहा कि हज़रत अबू हुरैरा ने बयान किया। अबू हुरैरा क्या कहते हैं, समय तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल सल्लम कहते हुए सुना है। क्या कहते हुए सुना, ला यज़ालु क़ल्बुल कबीर शाबन, हमेशा बूढ़े इंसान का दिल जवान रहता है। फी इस्नतैन, दो चीज़ों से मुतल्लिक बतौर ख़ास, फी हुब्बिद दुनिया व तूलिल अमल, दुनिया की मोहब्बत में और लंबी ख्वाहिशात की तकबील में। हदीस का टुकड़ा क्या हुआ कि आपने फरमाया जो इंसान लंबी उम्र को गोया पहुंच गया,
तो कल्ब शेख शाब, बुढ़े का दिल जवान होता है। किस माना में जवान होता है? दो चीजों का तस्करा किया है, दुनिया की मोहब्बत और तूल अमल, ख्वाहिशात की लंबी फेरिश्त। चाहता है कि दुनिया की सारी दौलत उसके पास आ जाए, फिर उसके बाद सोचता है फिर ये काम करेंगे, फिर वो काम करेंगे, फिर बीवी के नाम का ताजमहल बना देंगे, फिर फला काम कर देंगे। इस किस्म की तमन्नाएं करता है, सोचता आखिर वक्त जब करने का टाइम था तो इधर उधर हाथ पैर मारता रहा, और जब कम करने का कुछ वक्त नहीं है तो लंबी लंबी उम्मीदें जिता रहा है, ख्वाहिशात का इजहार भी कर रहा है, तमन्नाओं को बर लाने की कोशिश भी कर रहा है, और ख्वाहिशात को ऐसी दुनिया की मोहब्बत इस तरह, इतना माल हो जाए, इतनी दुकान हो जाए, इतनी गाड़ी हो जाए, इतनी बाड़ी हो जाए, इतना सरमाया हो जाए, फिर उसके बाद ये करेंगे और वो करेंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, फिर डबल भैंसा कर देते, कुछ नहीं कर पाते। सारी चीजें रहने के बावजूद मौत के लुकमा बन जाता है इंसान और कुछ कर नहीं पाता। तो बुढ़ा इंसान हो चुका है, उसका दिल दो चीजों में जवान रहता है, एक तो दुनिया की मोहब्बत में। दुनिया आज कितना हसीन और जमील है, आज बड़े बड़े बुढ़ों को देखा जाता है वो मोबाइल को, दुनिया में इस तरह गुम है कि जवान भी उसके सामने फैले, हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। और फिर उसके बाद उसकी तमन्नाओं की जो लंबी फहरिस्त लगी हुई है, गोर में गोर लटका हुआ है, मरने के करीब है, कब टपक जाए पता नहीं है, लेकिन एक मॉल और बना लेते तो अच्छा था, ये तमन्ना है उसकी। जिंदगी महदूद है और तमन्नाओं की फहरिस्त बिल्कुल बाहर तक निकली हुई है। उसी अंदाज की एक और रिवायत है, قال حدثنا مسلم ابن ابراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة ان انس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر ابن ادم ويكبر ما هو اثنان حب المال وطول العمر। امام بخاری کہتے ہیں کہ ہم سے مسلم نے بیان کیا, مسلم بن ابراہیم نے بیان کیا, وہ کہتے ہیں کہ ہشام نے بیان کیا, वो कहते हैं कतादा ने बयान किया, वो कहते हैं हजरत अनस बिन मालिक से मैं रिवायत करता हूँ कि अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر انسان, इंसान उम्र में गोया बढ़ता है, ويكبر ما هو اثنان, उसके साथ दो चीज़ें और भी बढ़ती हैं, जैसी जैसी उम्र बढ़ती जाती है वैसी वैसी उसके साथ दो चीज़ और भी बढ़ती चली जाती है। वो दो चीज़ क्या है? हुब्बुल माल, माल की मोहब्बत, मजबूती से माल पकड़ता है, छूटने ना पाए। ये वजह है घर उसका है, न बेटा को देंगे, न बेटी को देंगे, न बीवी को देंगे, मरते तक अपने पास रखेंगे, क्यों छोड़ देगा? तो माल दिया, मकान दे दिया, दुकान दे दिया, कारोबार दे दिया, बच्चे सब निकल गए, बेचारा टुक टुक दीदम दम न कशीदम, वो छोड़ता ही नहीं है। तो माल पकड़ के बैठा रहता है, छोड़ना ही नहीं है। दूसरी बात वतूल उम्र, वो सोचता कि लंबी उम्र और हो जाए और थोड़ा सा जी लें, बच्चों के लिए जी रहे हैं, अब पोता और नाती के लिए जी रहे हैं, जरा इसको भी कुछ कारोबार बना के दे दें, इसके लिए भी कुछ सामान साधो सामान तैयार कर देंगे। ये खाम खा की चीज़ है जिसका इधार करते रहते। लेकिन यहाँ फरमाया कि इंसान जब उम्र के अतबार से बड़ा होता है तो दो चीज़ें और भी उनके साथ बढ़ती रहती है। एक चीज़ क्या है? दुनिया में माल की मोहब्बत होती है, ज़्यादा होती है, और ज़्यादा माल हो जाए, और ज़्यादा माल हो जाए, और उसके साथ साथ और लंबी उम्र हो जाए। इसको शोबा ने कतादा से रिवायत किया है। यहाँ पर दो बाब आपके सामने पढ़े गए, जिन दोनों बाबों और चैप्टरों में जिस चीज़ की तरफ रहनुमाई की गई वो ये है कि दुनिया दारुल अमल है, हमें इस दुनिया में दिल लगाने के बजाय दुनिया को आखरत में काम आने वाले आमाल से आरास्ता पैरास्ता करना चाहिए, दुनिया में वो आमाल बजा लाए जिससे जहन्नम से बच सके और जिसके ज़रिए से जन्नत में जा सके, दुनिया में ऐसे आमाल बजा लाने की कोशिश करें जिसके ज़रिए से आखरत की सुरखरुई और कामयाबी हमें नसीब हो सके। इस मुनासिबत से इंसानी फितरत क्या है और इंसान किस चीज़ों पर फरेबता है, किस चीज़ों की चाहत रखता है, कैसी तमन्ना आरजू करता है, कैसी उम्मीदों की ज़िंदगी वो जीता है, इस सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहनुमाई की है कि दुनिया महदूद है, उसको महदूद समझो। ये दुनिया अल्लाह की निगाह में इसकी कोई इज्जत व एहतराम नहीं है, बल्कि सिर्फ इसलिए दिया गया कि यही जो अमल करेंगे उस अमल के नतीजे में आपको उसका बदला आखरत में मिलेगा। ये आखरत की खेती है, जैसा जैसा बोओगे वैसी वहाँ काटोगे, जैसी करनी होगी वैसी वहाँ भरनी होगी। इस मुनासिबत से इस हकीकत को समझो और दुनिया को बकदर दुनिया इस्तेमाल करने की कोशिश करो,
دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے کہ انسان اس کی رنگریلیوں میں رہ جائے اور اس کی خوش نمائی کے اندر مبتلا ہو جائے، اس کی دولت اور اس کی ثروت پر جان کو نچھاور کر دے، عہدہ و منصب کے لیے، جاہ و جلال کے لیے، افرادی قوت کے لیے، جسمانی طاقت کے لیے، شمار شہرت کے لیے، وزارت منسٹری حکمرانی کے لیے الٹی سیدھے انسان حرکتیں کرتا ہے، کہ ان چیزوں سے پرہیز کرو، سیدھا سیدھی زندگی گزارو جس کے ذریعے تم اللہ کو راضی کر لو، اللہ نے اپنے رسول تمہارے پاس بھیج کر رضامندی والے اعمال تمہیں سکھلا دیے، یا تو کتاب اللہ کے اندر وہ چیز موجود ہے یا سنت رسول اللہ موجود ہے، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا سہارا لو اور اسی روشنی میں جی کر اس دنیاوی زندگی کو کامیاب کرو اور اخروی زندگی کی سرخرو بھی حاصل کرو۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اور جملہ مسلمانوں کو کتاب و سنت کی روشنی میں عقیدہ اعمال بجا لانے کی توفیق برحمت فرمائے۔ اقول قول اظہار کرے منع نہیں ہے، جائز چیز کی خواہش ہونی چاہیے، لیکن اتنی خواہش کیجئے جتنی زندگی آپ کی وفا کرتی ہے، جتنی زندگی ہے بتائیں آدمی، یہ چوکور حصہ بنا ہوا ہے اور انسان اتنی خواہش کرتا ہے کہ زندگی ختم ہو جاتی اور اس کی خواہش پوری نہیں ہوتی۔ مال کمانا غلط چیز نہیں، اگر مال نہیں کمائیں گے تو زکوٰۃ کہاں سے دیں گے، حج کہاں سے کریں گے، صدقات و خیرات کہاں سے کریں گے، تو مال کمانا اچھی چیز ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اچھا ارادہ کرنا بھی اچھی چیز ہے، کہ ایسا نہ ہو جائے کہ انسان مال جمع کر کے رکھا ہے اور موت اس کے سامنے آ جائے پھر کہنا شروع کر دیں لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکم من الصالحین، الہی کیوں نہیں تھوڑی سی مہلت اور دے دیتے کہ صدقہ و خیرات کر کے صالحین کی جماعت میں شامل ہو جاتے، نہیں انتظار کرنے کی ضرورت نہیں، آپ کے پاس مال ہے خرچ کیجئے، اللہ کے بندوں کا حق ادا کیجئے، اپنی ضروریات کی تکمیل کے لیے پیسے رکھیے منع نہیں ہے، جو حقوق اللہ حقوق العباد اس کی ادائیگی کرنے کے بعد کچھ مال آپ کے پاس بچتے ہیں اس میں تمنا کرنا کہ ہمارے پاس زیادہ مال ہوگا ہم جمرہ کریں گے، مساجد مدارس بنائیں گے، دینی کام کریں گے، رفاع عامہ کے بہت سارے کارنامے انجام دیں گے، کر سکتے ہیں، لیکن آدمی رکھا رہتا ہے اور تمنا صرف کرتا ہے، تمناؤں کی زندگی نہیں ہے بلکہ عملی زندگی میں آنا چاہیے۔ جی اور کچھ ہے؟ چلیے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔